नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका बालाजी ईएलई चैनल में। चलो दोस्तों, देखो काफ़ी आवाज़ आ रही है इसके अंदर, किस वजह से आ रही है, क्यों आ रही है दोस्तों। चलो हम इसे खोल कर देखेंगे। आज हम रिपेयर करने का सिंपल तरीका बताएंगे आपको ये दोस्तों। चलो हमने घुमा के तो इसे देख लिया, काफ़ी आवाज़ आ रही है। तो हमें क्या करना है, सबसे पहले इसका क्लैंप खोल लेना है, जो जिस पे हमारा कैपेसिटर लगा हुआ है दोस्तों। इस क्लैंप खोल लेंगे, इसकी सभी तारों को खोल लेंगे हम। ठीक है, एक ये सिंपल सा नट खोला हमने। खोलने के बाद देखो ये इसकी नट है। चलो इन वायरों को भी हम खोल लेते हैं। चलो निकाल ही लेते हैं। और थोड़ा ध्यान रखना है हमें कौन सी मेन बनानी है दोस्तों, कौन सी इसकी वायर है दोस्तों। कई बार हमें नहीं पता होता है। तो तीनों नटों को खोलेंगे। ये टापे के तीनों नट है पीछे के, इस टापे के तीनों नटों को खोल लेंगे हम। चलो पहले एक साइड का नट खोला हमने और बाकी के दो नट भी हम इसी तरीके से खोल लेंगे। तीनों नटों को खोलने के बाद हमें इसके टप्पे को निकाल लेना है बाहर। इसके जो कवर है पीछे के वे भी निकाल लेना है। फिर हमें देखना है किस वजह से आवाज़ कर रहा है ये, क्योंकि आपने देखा होगा जब हम सर्दियों पंखे नहीं चलाते, जैसे गर्मी में स्टार्ट करते हैं, तो या तो आवाज़ आने लगती है या उसमें पटक्का हो जाता है दोस्तों, या वो बंदी हो जाता है या स्लो चलने लग जाता है। ये छोटी छोटी कमियाँ इसमें आ ही जाती हैं दोस्तों। चलो टप हमने खोल लिया, सभी सामान को संभाल के रख लिया है दोस्तों, नट वगैरह ना खोए। चलो ये तीन नट खोल लेते हैं जो ये हमारे नीचे वाले कवर में लगे हैं, जिसमें बेरिंग फंसा हुआ है। चलो पहला नट हमने खोल लिया। चलो दूसरा नट भी हम इसी तरीके से खोल लेंगे। सेम तीनों नटों को खोल लेंगे हम दोस्तों। उसके बाद हम इसके नीचे के जो कवर है उस कवर को निकाल लेंगे। कवर को निकालने के बाद दोस्तों हम देखेंगे किस वजह से और क्यों आवाज़ आ रही थी। बेरिंग ख़राब हुए हैं या सापट कटी है इसकी दोस्तों, किस वजह से ये ज़्यादा आवाज़ कर रहा है। देखो बेरिंग तो सूखने का मतलब भी बनता है, क्योंकि एक साल से पंखा सर्दी पंखा हमारा बंद रहा है। देखो नए इस तरह हिला के निकालने नहीं निकल रहा है दोस्तों, काफ़ी टाइट हो गया है, मतलब बेरिंग इसके काफ़ी सूख चुके हैं। ठीक है, तो हमें क्या करना है, नीचे टापा निकालने के लिए वापस से नट को लगा लेना है, यानी कि हल्का हल्का सा लगा लेना है इन तीनों नटों को। चलो एक नट हमने लगा लिया और हल्की सी इस पर चोट मारी। ठीक है दोस्तों, एक साइड हल्का सा कवर निकल चुका है। ऐसे सेम तीनों नट को वापस लगा लेंगे। इससे क्या है, हमारा नीचे का जो कवर होता है बड़े आसानी से निकल जाता है और टूटने का डर नहीं रहता दोस्तों। आपने देखा होगा अक्सर हम सापट रख के मारते हैं तो टूटने का डर खतरा बन जाता है दोस्तों। देखो तीनों नटों पर बराबर मारना है। नट की जगह आप दूसरा कुछ भी ले सकते हो ताकि नट हमारे ख़राब ना हो, और ध्यान से मारना है क्योंकि नीचे का वो होता है ज़्यादातर। देखो दोस्तों, इसका बेरिंग दिखाता हूँ मैं आपको। ये देखो, ये नीचे का बेरिंग हमने इसके ऊपर की वार्सल हटा लेते हैं। वार्सल हटाने के बाद दिखाता हूँ मैं बेरिंग में किस वजह से ये ज़्यादा आवाज़ कर रहा था दोस्तों। चलो रिंग साइड में रख दिया हमने। ये देखो दिख रहा होगा, इसमें ग्रीस तो दोस्तों बचा ही नहीं है। ये देखो आवाज़ इसमें भी आ रही है और काफ़ी जाम पड़ा है, दिख रहा होगा। कभी सूख गया है दोस्तों ये, मतलब ग्रीस तो इसमें बचा ही नहीं है, तो ये आवाज़ तो करेगा ही दोस्तों। इससे क्या है, ज़्यादा देर हम इस तरह चलाते रहते हैं तो इसकी जो सापट होती है वो भी कट जाती है दोस्तों। स्कूल में क्या देना, क्योंकि बेरिंग जाम हुआ तो सापट ही चलेगी, ऊपर चलता रहेगा, जिस कारण से क्या सापट भी कट जाएगी। बेरिंग तो ख़राब है ही है दोस्तों हमारे। चलो देखो इसमें भी आवाज़ आ रही है, मतलब दोनों टापे हमारे ख़राब हो मतलब बेरिंग दोनों ख़राब हो चुके हैं दोस्तों। चलो अभी इसे हम कैसे निकाल लेंगे, इसके लिए भी हम एक जुगाड़ करेंगे ताकि इसे भी बड़े आसानी से निकाल ले। तो भाई जान ही रहा है। ठीक है, तो हमें क्या करना है, एक सापट लेनी है जो अपने एपी के अंदर जो सापट निकलती है दोस्तों, उस सापट को लेना है, क्योंकि वो सापट हमारे इसमें प्रॉपर चली जाती है। चलो हमने एक पेचकस ले लिया, हमारे पास ख़राब पेचकस पड़ा था तो हमने उसे रखा और बेरिंग के साइड में रखना है। जो बेरिंग के साइड में जगह होती है दोस्तों, एक आपने देखी होगी प्लेट सी उठी होती है, उस जगह पे हमें रखे और इस पे ऊपर से चोट मारनी है। इससे क्या हमारा टापा भी नहीं टूटेगा दोस्तों और बड़े आसान तरीके से निकल जाए। जितना मर्जी दोस्तों टाइट हो हमारा ये, पर बड़े आसान तरीके से निकल जाता है। देखो दोस्तों बेरिंग बाहर आ गया, दिखा होगा आपको। तो इसी तरीके से हम निकाल लेंगे, क्योंकि अक्सर ये छोटी मोटी गलतियां हो जाती हैं हमारे से और पता चलता नहीं, टप्पा कवर टूट जाता है। जितने हमें रिपेयरिंग के लेने नहीं होते हैं इतने हमारा नुकसान हो जाता है दोस्तों। तो इस चीज़ छोटी छोटी कमियों को ध्यान रखें कि हमें किस तरीके से निकालना है बेरिंग को और टप्पे को किस तरीके निकालना है ताकि हमारा कवर भी ना टूटे। ठीक है दोस्तों, चलो पहले हम इन लीडों को ऊपर कर लेते हैं, उसके बाद इस जो हमारा स्लिंग फैन है इसे बाहर निकाल लेंगे। तो सभी वायरों को हम इसी तरीके से ऊपर कर लेंगे। मेन का भी ध्यान रखना है हमारे, हमने कौन सी मेन बनाई थी दोस्तों। कई बार क्या है, हम खोलते समय ध्यान नहीं रखते मेन कौन सी है, फिर बाद में हमें दिक्कत आती है। हालांकि दोस्तों मैंने इसका चेक करने का तरीका बताया हुआ है मेरे वीडियो में कि हमें इसे किस तरीके चेक करें मेन कौन सी है दोस्तों। देखो हमने निकाल दिया, एक वायरिंग हमारा पंखे के अंदर रह गया दोस्तों। देखो काफ़ी जर लगा हुआ है इसके अंदर, मतलब ग्रीस तो ना बचा ही नहीं दोस्तों। तो हम इन दोनों वायरिंगों को चेंज कर लेंगे।